तो हे गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। ये बाइक मेरे पापा चलाते हैं। अब ये N160 है, ये आप देख लो। इसकी अभी सर्विस करवाई थी पापा ने, लमसम 1 महीना हो गया सर्विस का। अब यहाँ से इसका इंजन ऑयल लीक हो रहा है। हमने ये सर्विस में जाके दिखाया भी, टाइट भी किया। वो बोल रहे हैं इसे वॉश करने के लिए। हमने बाइक वॉश भी करवाई थी, उसके बावजूद ये